अगर आपको सर्दी, खांसी, बलगम इस तरह की कोई समस्या है तो ये 4 उपाय आपके लिए है। सबसे पहला उपाय, सुबह का 6 से 10 बजे तक का समय कफ का है, तो इस समय पे फलों का सेवन ना करें। दूध और दूध से बनी हुई जो चीज़ें हैं वो भी इस समय में ना लें, क्योंकि ये चीज़ें कफ को बढ़ाती है। दूसरा जो उपाय है कि एक्सेसिव वाटर इनटेक नहीं लेना है, जितनी हमारी प्यास है उतना ही पानी लेना है, प्रेफरेबली गुनगुना पानी लेना है। तीसरा जो उपाय है, इसमें हल्दी, तुलसी के पत्ते, अदरक, लौंग, दालचीनी, इनको पानी के साथ उबाल के ये काढ़ा अपने सुबह सुबह आप 1 कप ले सकते हैं। इससे भी आपका कफ कम होने के लिए मदद मिलती है। और चौथा उपाय है, सीतोपलादी चूर्ण या फिर तालीसादी चूर्ण आधा चम्मच लेके उसमें 1 चम्मच शहद मिला के इसको घोल के आप ले सकते हैं। इसको दिन में 2 बार लेना है। तो इस तरह से कफ को कम करने के लिए ये 4 उपाय बहुत मदद करते हैं।